अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला खुश रखे, आबाद रखे, सलामत रखे, बहुत सी खुशियों से नवाजे। बहुत ज़बरदस्त, बहुत यमी किस्म का हलवा हमारे पास बना हुआ है। बहुत आसान है, इजी रेसिपी है और ये देसी नुस्खा भी है। खांसी के लिए, पुरानी से पुरानी खांसी अगर किसी को हो तो वो इसको ज़रूर ट्राई करें। इंशाअल्लाह कभी दोबारा डॉक्टर्स के पास जाने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही खांसी के प्रॉब्लम से निपटने के लिए कोई आपको मेडिसिन लेनी पड़ेगी। इंशाअल्लाह आपका हल हो जाएगा खांसी का मसला। बच्चे हों बड़े हों सबको दे सकते हैं। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और रेसिपी शुरू करते हैं, आपको दिखाते हैं प्रोसेस सारा, स्किप ना कीजिएगा। और साथ ही आपको इसका बताएंगे कि कैसे आपने खाना है। लास्ट तक वीडियो लाजमी देखिएगा, सारा हल आपको मिल जाएगा, हर चीज़ हो जाएगी क्लियर और आपको पता चल जाएगा कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है। चलें रेसिपी शुरू करते हैं। आप नए हैं तो तभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें सब लोग। 12 हमारे पास छुहारे हैं और 12 ही हमारे पास बादाम है जो हम भिगो के रख देंगे, सोख करके रख देंगे। 2 गिलास हैं, अलग-अलग डालेंगे। नाइट हमने करना है सोप, तो फिर रेसिपी जब बनाएंगे तो फिर उसमें चाहिए हमें ओवरनाइट ही। तो हम डालते हैं बादाम, गिलास में डाल लें, किसी भी बर्तन में आप डाल लें। 12 बादाम डाल देंगे और 12 ही छुहारे डाल देंगे आप। इसमें पानी हम फिल कर देंगे कि इसमें डूब जाएं, इतना पानी डालना है। सुबह तक इंशाल्लाह बिल्कुल तैयार हो जाएंगे, नरम हो जाएंगे, सॉफ्ट होंगे। हमारी जो रेसिपी है उसके मुताबिक ओवरनाइट इसको करना है हमने। नेक्स्ट स्टेप चलते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सल्लल्लाहु तआला अला हबीबी मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। आज एक देसी नुस्खा आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। ओवरनाइट हमने बादाम थे 12 हमारे पास, वो भिगो के रख दिए थे और 12 ही छुहारे थे हमारे पास, उनको भी भिगो के रख दिया था ओवरनाइट। साथ हमें हल्दी जो है वो 1 टीस्पून चाहिए, गुड़ चाहिए और हांडी चाहिए मिट्टी की जिसमें हम बनाएंगे। ये चीज़ें दरकार हैं हमें। और पानी को फेंकना नहीं है, गुल्डियाँ निकालनी हैं। उसका प्रोसेस बताते हैं क्या करना क्या नहीं। खांसी जितनी पुरानी से पुरानी हो, जो आई रेसिपी बता रहे हैं, जो हलवा बता रहे हैं, इसमें एक आजमूदा, बिल्कुल आजमाया हुआ एक नुस्खा है ये वाला। दोनों चीज़ें, हलवा भी खाएं और खांसी का इलाज भी करें। तो रेसिपी जो शुरू करते हैं जी। तो छुहारे जो थे ओवरनाइट हमने भिगो के रखे थे, सोख करके रखे। अब इनका हमने करना क्या है कि ऊपर से इसके जो वो कैप सी वो उतार देनी है, उसको कट लगाना है आपने और अंदर से आपके ये गुठलियाँ होंगी, इनको आपने रिमूव करना है। 12 छुहारे थे और 12 ही हमारे पास बादाम है, तो इसको आपने रिमूव करना है। तमाम की गुठलियों को एक एक करके सारा ही आपने रिमूव करते जाएंगे। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है और देसी नुस्खा है, आजमाया हुआ है। ज़रूर ट्राई करें। अक्सर ही घरों में बच्चों को, बड़ों को खांसी वाला मसला हो जाता है, जो पुरानी से पुरानी है, नहीं ख़त्म होती। बहुत इलाज करवाते हैं, बहुत वैक्सीन करवाते हैं, सब कुछ करवाते हैं, लेकिन नहीं मामला हल होते। तो उसके लिए बड़ा बेहतरीन ये इलाज है हमारे पास, जो हमें शेयर किया गया था और ज़बरदस्त किस्म का इलाज है। एक चीज़ का ख्याल आपने ज़रूर रखना है कि जब छुहारे आप भिगोने लगें तो इनको चेक कर लेना, लगे हुए ना लगे हुए। मकसद ये है कि बाज़ का पुराने होते हैं छुहारे और अंदर इनके कीड़ा वगैरह लगा होता है और अंदर से बिल्कुल खोखले होते हैं।
अंदर निशान बने होते हैं। जब आप कटिंग करेंगे आप देखेंगे तो उसमें आपको पता चल जाएगा। इसका ज़रा ख्याल आपने लाजमी रखना है। हमें गुड़ चाहिए, एक पेसी चाहिए और हल्दी आपको बता दिया है। पानी आपने बार बार कह रहे हैं पानी फेंकना नहीं है। बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है, बहुत ज़बरदस्त इलाज है और बहुत मीठा मीठा इलाज है जो हमने करना है। और ये बता देंगे आपको साथ साथ कि किस तरह आपने करना है, कैसे करना है, कैसे खाना है। सबसे पहले छुहारे जो हैं वो हम ब्लेंडर में डाल देते हैं, ग्राइंड करना है, शेक बनाना है कह लें। सारे छुहारे हम डालेंगे इसमें। गुटियाँ निकाल देनी है आपने। और ऐसे ही आपने इसमें जो है बादाम जो हैं 12 बादाम है और 12 इंच छुहारे हमारे पास हैं। पानी से नहीं डालने क्योंकि पानी तो हमने बाद में भी डालना है। पानी आपसे ये कहा था कि आपने ज़ाया नहीं करना और इसको ज़ाया बिल्कुल नहीं करना। ओवरनाइट है जो हमारे आज का है हलवा जो ऐसे बनेगी इसमें बनाएंगे। तो इसको ग्राइंड कर लेंगे, इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बनेगा। गुड़ भी चाहिए और हल्दी भी चाहिए और साथ में चाहिए हल्दी। जी हमारा जो है कह लें बादाम का और छुहारों का शेक बिल्कुल तैयार हो चुका है, मिक्सर तैयार हो चुका है। तो आपने इसको ज़रा फोकस रखना है, इसलिए ज़्यादा नहीं ग्राइंड कर लेना, पेस्ट बना लेना। पानी जो है 1 से 1.5 गिलास होना चाहिए इसमें। और बहुत ज़बरदस्त किस्म का हमारा ये हो चुका है, ये आपके सामने देखें। ये ऐसे पेस्ट बनाना है आपने इसको। और फिर हम फ्लेम ऑन कर दिया है, हांडी ऊपर रख दी है। जो आपने शेक बनाया था ड्राई डेट्स का और आलमंड्स का, सोक किया था ओवरनाइट, तो उसको हम हांडी में डाल देंगे और इसको हमने थोड़ा सा पकाना है। थोड़ा नहीं, अच्छा खासा बनाएंगे, हलवा बनाएंगे इसका। जब आप शेक कर लेंगे, ब्लेंड कर लेंगे तो उसको अच्छे से आपने जैक को जो है वो पानी थोड़ा सा डाल के हिला के तो आपने डाल लेना है, ताकि उसमें आपके जो हमने ग्राइंड किया है, शेक किया है, छुहारे थे, बादाम थे, वो हमारी आज का जो हलवा बनेगा, हमारी देसी नुस्खा जो बनेगा उसके लिए वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। क्योंकि हम चाहते हैं कोई हिस्सा हमारा ज़ाया ना हो किसी किस्म का भी। इसको हमने बॉयल होने देना है, बॉयल होने का इंतज़ार करना है। मीडियम आपने रखना, फ्लेम ज़्यादा नहीं रखना। जब ये थोड़ा पकना शुरू हो जाएगा फिर हम इसमें डालते हैं बाकी अज़्ज़ा। इस नुस्खे को आपने ईजी नहीं लेना, इस्तेमाल करना है, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। क्योंकि हमने जितना भी देखा है, जहाँ जहाँ से हमारे पास ये नुस्खा है, बड़ी बुज़ुर्गों का है और आजमाया पुरानी से पुरानी खांसी किसी किस्म के बच्चों को, बड़ों को, बुज़ुर्गों को, आप ये एक मरतबा हलवा बनाएं, इंशाल्लाह उनकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और डॉक्टर के पास की जाने की ज़रूरत बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और इंशाल्लाह ताहियात नहीं होगा ऐसा कोई आपको दोबारा खांसी का किसी किस्म का मसला। जी तो हल्का हल्का पकना शुरू हो गया। फ्लेम मीडियम रखना है, ज़्यादा तेज़ नहीं रखना। इसको बॉयल होने देना है। जी ज़बरदस्त झाग बनना शुरू हो गया, गर्म होना शुरू हो गया है। थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि मीडियम फ्लेम किया हुआ हमने, तो टाइम लगेगा। इसको थोड़ा सा स्लो पकाना है, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। इलाज करना तो फिर खाना हलवा भी है, टाइम तो देना पड़ेगा, सब्र का मुजाहरा करना पड़ेगा। सब्र वैसे भी मुश्किल है काम, चलें फिर भी सब्र करते हैं। उबलना शुरू हो गया, चम्मच को हिलाते रहें, इसको पकाना है थोड़ा सा।
अच्छा खासा पकाएंगे, थोड़ा सा नहीं पकाएंगे, बहुत ज़्यादा पकाएंगे। और साथ इसके हम शामिल करेंगे हल्दी, हमारे पास 1 टीस्पून वो डाल देंगे, हल्दी का पाउडर है। और गुड़ था तो गुड़ हमारे पास 1 पैसी थी, वो हमने उसको थोड़े टुकड़े कर लिए ताकि अच्छे से जल्दी हल हो जाए, टाइम कम लगे। तो इसको मिक्स कर देना है आपने और इसको इंतज़ार करना है थोड़ा सा। ये भी थोड़ा ख्याल रखना कि बॉयल ना होता रहे। अच्छा, गुड़ होता है 2-3 तरह का, केमिकल वाला होता है, एक होता है केमिकल फ्री होता है। केमिकल फ्री जो होता है वो अपना कलर चेंज नहीं करता, जो केमिकल होता है उसमें गुड़ में ये होता है कि फिर वो ब्लैक होना शुरू हो जाता है। बहुत ज़बरदस्त कलर आ गया, बहुत ज़बरदस्त मीठा मीठा था हमारा हलवा। और साथ हमारी रेसिपी आज की, और साथ कह लें कि हमारा इलाज खांसी का, कफ का इलाज है बेहतरीन। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त कलर आना शुरू हो गया है, बॉयल भी होना शुरू हो गया है, झाग आना शुरू हो गई है इसके ऊपर। और गुड़ जो डाला था वो बहुत ज़बरदस्त मिक्स हो चुका है, हल हो चुका है। इसको पकाना है हलवे की तरह, हमने इसको कर लेना है। पानी इसका तो ड्राई करना है, मीडियम इसका फ्लेम अपने रखना है, ज़्यादा इसको नहीं करना, स्लो पे। जितनी जल्दी पानी खुश्क होगा, पकाई इसकी तकरीबन हो चुकी है, पानी खुश्क करना है, पका लेंगे अच्छे से ताकि कोई कमी ना रह जाए, कोई चीज़ ना रह जाए, इसका ख्याल रखना है हमने। पानी खुश्क होना शुरू हो चुका है। आपने जिसमें सोक किया था, जिसमें भिगो के रखा था पानी, उतना ही काफ़ी होता है, ज़्यादा पानी आपने ऐड नहीं करना, फिर पकाना भी ज़्यादा पड़ेगा। ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, क्योंकि इसको आपने मीडियम फ्लेम पे पकाना है, तेज़ आंच भी नहीं कर सकते। इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त इलाज है, बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है, चलते फिरते खाते रहें इस हलवे को। कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कोई ब्लड प्रेशर का इश्यू नहीं होता इससे। कि अगर आप लोग कहें कि शायद तो खाने से छुहारे की तासीर गर्म होती है तो फलाना चीज़ होता है, ऐसा कुछ चक्कर नहीं होता, क्योंकि सारा तो भिगो के रख दिए। जब भिगो के रख दें तो इनकी जो तासीर गर्म वाली ख़त्म हो जाती है। तो ब्लड प्रेशर वाले भी लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, किया उन्होंने भी, कोई उनको इशू नहीं हुआ किसी किस्म का ब्लड प्रेशर का, किसी प्रॉब्लम का। आप लोगों ने भी ख्याल रखना अपना। तो इंशाल्लाह रेसिपी तो थोड़ी सी फिर ऐसे ही है, इलाज है तो फिर सब्र का मुजाहरा। बहुत ज़बरदस्त, बहुत मीठा, बहुत ज़बरदस्त खुशबू आना शुरू हो चुकी है। पकना तकरीबन काफ़ी हद तक तैयार हो चुका है, मज़ीद इसको हम पका रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत प्यारी प्यारी सी हमारी हांडी है जिसमें हम बना रहे हैं, और प्यारी प्यारा सा रेसिपी, बहुत कलरफुल, बहुत टेस्टी, बहुत ज़बरदस्त खुशबू के साथ। किचन हमारा महका पड़ा है खुशबू से, बहुत धीमी धीमी से मीठी मीठी सी खुशबू। माशाल्लाह फाइनली हमारा तैयार हो चुका है हलवा। और इसकी रेसिपी, नुस्खा हमारा ऐसे ही गाढ़ा गाढ़ा रखना, ज़्यादा नहीं आपने पतला करना। और जो पानी आपने सोक करने के लिए रखा होता है वही पानी डालना है, उसको पकाना उसी पानी में। अंदाज़ा ये रह जाए कि 1 गिलास डाला तो आधा गिलास पानी होना चाहिए, क्योंकि बाकी हमने चीज़ें डाली हैं तो फिर उस हिसाब से काफ़ी थिकनेस है, बेहतरीन है। इसका इस्तेमाल का तरीका भी चलें आपको शेयर कर देता हूँ साथ साथ। 1 हफ़्ता आपने ये बना के खाना है, चलते फिरते खा लें। जैसे इसको ज़रूरी नहीं, कोई टाइमिंग नहीं है, चलते फिरते थोड़ा थोड़ा करके खाते रहें। नॉर्मल टेम्परेचर में रखें, ज़्यादा टेम्परेचर करने की ज़रूरत नहीं है, ठंडा भी ज़्यादा। नॉर्मली जितना टेम्परेचर होता है फ्रिज में रख लें, हल्का का ठंडा होगा, खाते रहें, चलते फिरते खाना है। और 1 हफ़्ते का आपने इसमें गैप देना है, फिर दोबारा आप बनाएंगे, दोबारा से ताज़ा बनाएंगे। ये नहीं होगा कि इसी को आप चलाएंगे, फिर नेक्स्ट आप दोबारा वही चीज़ें सोख करके रखेंगे, भिगो के रखेंगे। बादाम चाहिए आपको 12 छुहारे चाहिए, हल्दी का 1 चम्मच चाहिए। इसको आप भिगो के रखेंगे ओवरनाइट,
और दोबारा से फिर ये सारी रेसिपी बनाएंगे, ग्राइंड करेंगे, ग्राइंड करने के बाद इसको बनाएंगे आप। और कम से कम आपने 3 बार बनाना है और 1 माह का कहना कि प्रोसेस है। और इंशाल्लाह आपको इतना फ़ायदा होगा कि आपको दोबारा इंशाल्लाह किसी को भी जिसको खांसी है तो खांसी इंशाल्लाह रुक जाएगी। हमारा फ्लेम हमने इसके बिल्कुल ऑफ़ कर दिया क्योंकि ये मिट्टी की हांडी है तो इसकी हीट खुद अपनी इतनी होती है कि ये बॉयल हल्का सा होने देती, पकने देती है चीज़ को। आपने मेरा ख्याल है कि कम से कम जब आधे गिलास के ऊपर और पौना गिलास हो जाए तो पूरे गिलास से और आधे गिलास के दरमियान जितनी पैमाइश होती है उतना पानी अगर रह जाए तो फिर आप इसका फ्लेम ऑफ कर दें क्योंकि ये खुद ही पकता रहेगा। इसको नॉर्मली हमने ठंडा करना है, फौरी तौर पे हमने इसको पानी में जैसे रख के हम कुछ चीज़ ठंडी कर लेते हैं, कस्टर्ड ट्राइफल को बनाते हैं, कुछ चीज़ बनाते हैं, सेवइयाँ बनाते हैं, तो हम उसका मेथड यूज़ करते हैं। तो हमने वो मेथड यूज़ नहीं करना, इसको नॉर्मली अपना खुद ब खुद ठंडा होने देना है। तो उसके बाद आप जैसे चाहें इसको चलते फिरते खाते रहें। बार बार कह रहा हूँ ब्लड प्रेशर का ऐसा कोई इश्यू नहीं होगा। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमें बताइएगा कि आपको आज का हमारा ये देसी नुस्खा और हलवा हमारा कैसा लगा। अपना और बच्चों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। तो इसको जब ठंडा हो जाएगा तो फिर आपके साथ शेयर करते हैं थोड़ा सा। और आपको क्लिप बहुत ज़बरदस्त बना है, इसको आपने ज़रूर ट्राई करना, इंशाल्लाह बहुत अफाका होगा और आपको दोबारा डॉक्टर्स के पास जाने की ज़रूरत महसूस नहीं होगी। छोटी सी रेसिपी है और घर में चीज़ें ये मौजूद होती हैं हमारे, बाहर से लेके आनी नहीं पड़ेंगी। तो इंशाल्लाह इसी में बन जाएगा। बहरहाल नए आने वाले यूज़र्स देखते हैं, थंबनेल प्रेस करते हैं। मैं देखा कि 200, 300 हमारे 400, 500 व्यू भी आते हैं, लेकिन उसके मुकाबले में कमेंट और थंब प्रेस वाला चक्कर वो तो बिल्कुल ही कोई नहीं। कोई हार्ट भी छोटा सा उसके मुकाबले में बहुत कम लोग भेजते हैं। तो आप भेजते हैं तो हमें बड़ी खुशी होती है और हमारा दिल भी करता है खुशी से और भी रेसिपीज़ शेयर करते हैं। हमारे दोस्त हैं, देखने वाले हैं, उनके लिए, जो हमारे जाने वाले, चाहने वाले, जो बाहर बैठे हैं, उनके लिए तो बनाते हैं, बनाते रहेंगे सबके लिए। जी फाइनली हमारा हलवा और कह लें कि जो हमारी मेडिसन कह लें कफ का इलाज देसी तरीका बहुत पुराना तैयार हो चुका है, बेहतरीन ज़बरदस्त। इसको हम शिफ्ट करते हैं, ठंडा हो चुका था कुछ तो इसको हम शिफ्ट कर रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त ही रखना है आपने, थोड़ा थिक, ज़्यादा बारीक नहीं करना, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना। टेस्ट बहुत ज़बरदस्त है। जी हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है हलवा। और ये खांसी के लिए हमारी एक देसी रेसिपी है, एक इलाज है, उसका नुस्खा है जो आपसे शेयर किया है। ठंडा हो चुका था, इसको आप नॉर्मल टेम्परेचर पर रखें, फ्रिज में रखें, कहीं भी रखें और चलते फिरते खाते रहें। इंशाल्लाह शफा होगी, अल्लाह ताला सेहत तंदुरुस्ती देगा। इसको आजमाना ज़रूर है। जो पुरानी खांसी जिनको, उसका तरीक़ाकार पहले ही बता चुका हूँ, दोबारा आपसे शेयर कर देता हूँ कि आपने चलते फिरते खाते रहना। शुगर वाले या आपको अगर लगे ब्लड प्रेशर का इशू है तो उसमें ये बिल्कुल भी ऐसा कोई इफेक्ट नहीं, साइड इफ़ेक्ट दिखाएगा कि ब्लड प्रेशर हाई हो जाए या उसको कोई प्रॉब्लम हो। बेफिक्र होके खाएं, चलते फिरते जैसे मर्जी नॉर्मली इसको खाते रहें। और 1 हफ़्ता खाना है आपने। 1 हफ़्ते के बाद आपने दरमियान में गैप देना है, फिर दोबारा खाएंगे। इसको 3 मरतबा बनाना, 3 हफ़्ते खाना है आपने। लेकिन हर मरतबा जब बनाएंगे तो 1 हफ़्ते का गैप देंगे खाने के बाद। चलें, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अपना, बच्चों का, घर वालों का, बुज़ुर्गों का, सबका ख्याल रखें। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह का हबीब, अल्लाह आपसे राज़ी हो। नई रेसिपी के साथ आपसे मिलेंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, इजाज़त दें हमें। अल्लाह हाफ़िज़।